बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेफ़ ज़हीर और आप देख रहे हैं ज़हीर कुकिंग सीक्रेट्स। सर्दियां भी शुरू हैं और कुदरत का एक निज़ाम भी है। जब मौसम तब्दील होता है तो नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बलगम का जम जाना, खांसी का बार बार आना, खुश्क और बलगमी खांसी, ये मसाइल जो हैं ये बहुत ज़्यादा शुरू हो जाते हैं। तो मैं बड़ी ख़ास किस्म की एक रेसिपी आपके लिए शेयर कर रहा हूँ जिसमें आपके ये जो मसाइल हैं, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और बलगम का जम जाना, इंशाल्लाह ये सब दूर हो जाएंगे। तो इस कावे को किस तरीके से बनाते हैं और इसमें किस किस चीज़ की ज़रूरत होती है, तो आइए शुरू करते हैं। अच्छा, एक पैन में मैंने 2 कप पानी ऐड कर दिया है इसमें इस तरीके से, और इसके बाद यहाँ पर मैं एक दारचीनी का बड़ा टुकड़ा जो है वो भी इसमें ऐड कर रहा हूँ। दारचीनी नज़ला ज़ुकाम के लिए बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है, तो दारचीनी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। साथ ही 3 जवे जो हैं लहसुन के, वो मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ, और लौंग, 2 लौंग भी इसमें ऐड कर देंगे इस तरीके से। और ये गले के लिए बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। इसके अलावा अदरक का 1 इंच का टुकड़ा है, जो उसको मैं 2 हिस्सों में इस तरीके से काट के, तो वो मैं ऐड कर रहा हूँ इस तरीके से। अच्छा, इसको इसके बाद कावा साशे मेरे पास है उसका, वो मैं एक साशे कावा जो है उसका मैंने ऐड कर दिया। और इसके साथ ही अब मैं इसको थोड़ा सा जब जोश आने लगेगा पानी में, तो साथ ही 1 चुटकी के करीब जो है हल्दी पाउडर मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसको तकरीबन 1-2 मिनट हम इस तरीके से पकाएंगे और थोड़ा इसको ढक देंगे ताकि ये दम पे रहे। और थोड़ी देर के लिए हम 2 मिनट के लिए इसको इस तरीके से हम ऊपर से कवर कर देंगे पैन को, और तकरीबन 2 मिनट जो है हम इसको इस तरीके से पका लेंगे। अब देखें, माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त कावा जो है ये बन के तैयार हो गया। और ये तकरीबन कोई 2 कप हमने पानी ऐड किया था इसमें, ये कम होकर 1 कप पानी जो है वो इसमें रह गया। अच्छा, कावा को मज़ीद फ्लेवर देने के लिए अब यहाँ पर मैं शक्कर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। 1 टीस्पून मैं शक्कर इसमें ऐड कर रहा हूँ। अगर आप चाहें तो शक्कर को स्किप कर सकते हैं, और इसकी जगह पे शहद का भी इस्तेमाल 1 चम्मच कर सकते हैं यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर शक्कर जो है मैंने इसमें ऐड कर दी है 1 टीस्पून इसमें। और थोड़ा सा मज़ीद इसको और बेहतर करने के लिए इसके अंदर 2-3 कतरे जो हैं मैं लेमन के, इसमें नींबू के मैं 2-3 कतरे मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ इस तरीके से। तो इसके बाद देखें, ये बहुत ज़बरदस्त जो कावा है, ये से आपका जो गला, आपके जो रेशा, और आपके जो तमाम जो खांसी और नज़ला और बंद नाक और हर चीज़ का ये इलाज है। सर्दियों में ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। इसको तकरीबन रोज़ आप अगर 2 टाइम पी लें तो इससे बेहतर चीज़ और कोई नहीं है। आप इंशाल्लाह इन तमाम बीमारियों से आप बच के रहेंगे सर्दियों में, और सर्दियों में आपका कोई बलगम, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, इन तमाम चीज़ें जो हैं ये आपके नज़दीक नहीं आएंगी इंशाल्लाह। तो अगर आपको मेरी रेसिपी, छोटी सी रेसिपी जो मैंने आपको ये शेयर की है सर्दियों के हवाले से और मौसमी असरात के हवाले से, तो इंशाल्लाह अगर आपको पसंद आई है तो मेरी इस वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें, और बेल आइकॉन पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरी वीडियोस की जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहा करे। तो अब इंशाल्लाह बहुत ही अच्छी अच्छी और बेहतरीन किस्म की और रेसिपीज़ लेकर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर होता रहता हूं। तो अपने शेफ़ ज़हीर को इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम।